I am having two master's degrees. One is in international relations and one is in my master's in business management. And my graduation is social work. And all my education is from Balochistan. I am born and raised in Balochistan. My father used to work in police services. So we used to move with him and he was based in Balochistan. So back in 2009 onwards, I started working in the field. I started working with some different UN agencies and some international organizations. And by 2013, I set up this Forum for Dignity initiatives. So Forum for Dignity initiative was initiated because there was no such space or platform where transgender rights were actually acknowledged, or there was some promotion of human rights of transgender persons with the right-based perspective. So Forum for Dignity initiative was actually initiated to have a canvas where we have our own space, safe space for not only for transgender persons but other sexual minorities in Pakistan, and we can move forward with this agenda of right-based approach, talking about right to education, right to health, right to inheritance, right to free, what we say that free of violence society, and promoting transgender persons' dignity without any compromises, who they are, how they identify themselves, how they express themselves. And it is also very important to understand that this initiative was led by myself, Assistant of Women. So Assistant of Women coming forward to promote the dignity and rights of transgender person was something innovative and something challenging. Because Assistant of Women talking about a group who is socially excluded and have so many labels and taboos, being sex workers, being begging on the streets, being into drug abuse, and then a woman is actually talking about their rights and she's talking about the social inclusion and mainstreaming, that was like an additional burden on the human rights agenda for myself. Je apni job chhodni padi jahan main kaam kar rahi thi, which means ki I lost my monthly income, jo ki fixed amount hoti hai, aapko tasalli hoti hai ki you have this money. So there was no funding available for FDI initiatives. Uski do teen wajuhat thi. Ek to pehli wajah ye thi ki transgender rights ka agenda kisi program mein shamil nahi tha except HIV AIDS. Pura ek kaam ke liye mere paas do options hai. Ek to ye tha ki main koi HIV AIDS se related kaam accept karti aur mere paas funds hote, I could run my office cost etc. But I of course did not, which means ki I was left with no money. Wo ek challenge tha aur phir logo ko is cheez ke liye taiyar karna, Pakistan ke andar baithi hui agencies ko, Pakistan ke andar baithe hue idaron ko, ki aap trans rights ke liye program lekar aaye jo ki HIV AIDS के अलावा हो. आप एजुकेशन की बात करें, आप पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की बात करें, आप इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करें, इंक्लूसिव एचआर वर्कफोर्स की बात करें. तो ये तकरीबन 2015 तक, 2013 में हमने इसको शुरू किया, 2015 तक हमारे पास लिटरली कोई फंडिंग नहीं थी. देन वी वर सक्सेसफुल टू हैव सम फंडिंग जो कि हमें इंटरनेशनल पार्टनर से मिली. वो बहुत छोटी छोटी फंडिंग होती थी, लाइक $5,000, $3,000, $2,000. 2015 से जाके हमारे फाइनेंशियल सिचुएशन कुछ बेहतर होना शुरू हुई, तो उसके साथ ही फिर एक नया चैलेंज आ गया जो कि था पॉलिटिक्स. और फिर अचानक से एक वो जो मुझे मानसहरा से लेके ग्वादर तक बहुत ज़्यादा अच्छा रिसेप्शन मिला हुआ था पूरी कम्युनिटी से, तमाम ग्रुप से, जितने भी डिवाइड था, लेकिन आई वॉज़ ऑलवेज एक्सेप्टेड, आई वॉज़ अप्रिशिएटेड, आई वॉज़ सेलिब्रेटेड. लेकिन फिर वो एक अचानक से डिवाइड आया, क्योंकि जैसे ही 2015 ऑनवर्ड से रियलाइजेशन हुई कि अच्छा राइट बेस्ड अप्रोच पे फंडिंग की जा सकती है, तो कुछ फंड्स पाकिस्तान में आना शुरू हो गए, कुछ पाकिस्तानी पार्टनर्स ने फंड्स क्रिएट करना शुरू कर दिए. तो फिर फंड्स की वजह से फिर वो कम्युनिटी लेड नॉन कम्युनिटी लेड का झगड़ा शुरू हो गया. और हमारे जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के दोस्त थे, उनको ये कहा कि ये एक सिसजेंडर औरत आपके मसाइल को क्या समझ सकती, ये क्यों आपके लिए काम कर रही है, ये क्यों आपके लिए आवाज़ उठा रही है. तो वो पॉइजन होते होते, और साथ में वो कंडीशनल था फाइनेंशियल बेनिफिट से, तो चीज़ें बहुत ख़राब हो गई. हमारा लिटरली बायकॉट होना शुरू हो गया. इस पूरे दौरान भी हम वी वर ग्राउंडेड एज अ टीम, वी वर वेरी मच कमिटेड एंड डिटर्मिंड. हम ये सब सुन रहे थे, हम सब देख रहे थे, लेकिन हम रिएक्ट नहीं कर रहे थे. और आज हम जब बैठ के बात करते हैं तो हमें लगता है कि इट वॉज़ अ लॉट मोर, और हमें इतनी एनर्जी कहाँ से आई ये सब को टॉलरेट करने की.
और हम उस तमाम के दौरान भी यूनिवर्सिटीज़ जा रहे थे डायलॉग्स लेकर, हम पॉलिसी मेकर्स के साथ इंगेज थे डायलॉग्स में, हम रिकमेंडेशंस बना बना के दे रहे थे, हम अपना काम कर रहे थे. चैलेंजेस आई वुड से कि ऑफ कोर्स दो तीन लेयर्स पे थे. एक तो फाइनेंशियल चैलेंजेस, वो प्राइमरी है और वो कांस्टेंट है, वो आज भी है, हम सबको है जो लोग भी ह्यूमन राइट्स के लिए काम करें, क्योंकि ओवरऑल स्पेस इतनी श्रिंक हो गई है और फिर आपका एजेंडा जो है उसको बहुत ड्यूबियस समझा जाता है कि पता नहीं आप कौन सा एजेंडा प्रमोट कर रहे हैं, कोई फॉरेन एजेंडा, मतलब अपने ही सिटीजन्स के बारे में आप शक को शुभात कर देते हैं. फिर एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, हर रोज़ एक नई रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी सेटअप की जा रही है, हर रोज़ आप कागज़ और चिट्ठियों के जवाब दे रहे हैं, तो आप अपना काम कब करेंगे, स्पेशली जब आप छोटी टीम है. बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस कैन अफोर्ड इट कि उन्होंने एक डेडिकेटेड स्टाफ रखा हो दो तीन लोगों का, हु आर रिस्पॉन्डिंग टू क्वेरीज डिफरेंट अथॉरिटीज़ को. अब जो छः लोग हैं वो छः लोग काम करेंगे कि ये रजिस्ट्रेशन अथॉरिटीज़ को निपटेंगे, वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंज है, फाइनेंशियल चैलेंज है. फिर तीसरा इंपॉर्टेंट जो डिवाइड है कम्युनिटी के अपने अंदर और जो डिवाइड है टुवर्ड्स ह्यूमन राइट डिफेंडर्स ओवरऑल, और उसके साथ साथ जो एक बड़ी डिवाइड है वो ये है कि आपकी ओवरऑल जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसके अंदर सेंसिटिविटी नहीं है. पीपल आर स्टिल नॉट वेरी मच विलिंग टू टॉक अबाउट दीज इशूज़ ऑन डिग्निटी लेवल. मैंने एक एक्सक्लूडेड कम्युनिटी के काम करने के अंदर ख़ुद बहुत एक्सक्लूजन फेस की है और बहुत सारा आइसोलेशन फेस की है, और ये मैं दोबारा कहना चाहती हूँ कि औरतों के लिए डजंट मैटर आप जितने बड़े क्लेम कर लें, औरतों का हर महाज मुश्किल है, और उस महाज में अगर आपने महाज अपने लिए ख़ुद भी मुश्किल ढूंढा हुआ है तो आपकी जो चैलेंजेस हैं, जो ट्रबल्स हैं, वो मल्टीफोल्ड हो जाती हैं. औरत को आज भी कोई आदमी लीडरशिप रोल में बर्दाश्त नहीं करता. विमेन लेड ऑर्गेनाइजेशन इज़ नेवर अप्रिशिएटेड बाय दिस गैंग ऑफ मेन डोमिनेंट सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस. आई एम वेरी सैड टू से, लेकिन आप जितनी भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस देख लो जो क्लेम कर रहे हैं कि वो ह्यूमन राइट्स चैंपियंस हैं, दे वुड नेवर अप्रिशिएट अ वुमन लीडिंग एन इनिशिएटिव. FTH है वो दो मेजर इश्यूज़ के ऊपर काम करती है. हेल्थ हमारा मेजर फोकस होता है, जिसमें फिर हमारा जो सब फोकस है वो सेक्शुअल रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड राइट्स है, और उसके साथ हमारा है सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स. हमारा बहुत सारा प्रोग्राम जो है वो पॉलिटिकल लीडरशिप और पार्टिसिपेशन के ऊपर है. और जब हम SRHR या सेक्शुअल रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात करते हैं तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो यंग लोगों की है, और हम ये यकीन रखते हैं कि यंग लोगों को जब उनकी SRHR जो है वो राइट्स फुलफिलमेंट करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है या एक्सेस मिलती है या उनके लिए अफोर्डेबल सर्विसेज होती हैं हेल्थ केयर की, स्पेशली वो पीरियड जब वो अपने प्यूबर्टी में होते हैं, एडोलेसेंस पीरियड में होते हैं, तो वो आपके बहुत सारे मेंटल हेल्थ इश्यूज को अवॉइड करने में आपको हेल्प करती है, और यंग लोग अपने पोटेंशियल को बेहतर तरीके से मैक्सिमाइज कर सकते हैं और अपनी सलाहियतों को बढ़ा सकते हैं. इसके अंदर जो हमारे ट्रांसजेंडर यंग पीपल हैं उनकी भी बात है और ट्रांसजेंडर पर्सन्स की ओवरऑल बात है, क्योंकि उनकी ट्रांजिशनल हेल्थ है, उनकी हार्मोन थेरेपी है, उनकी सेक्स रीअसाइनमेंट सर्जरीज हैं, वो अनप्रिस्क्राइब जाती हैं, वो सेल्फ प्रिस्क्रिप्शन पे चलते हैं, सेल्फ मेडिकेशन पे चलते हैं. उसके क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं, ड्रग अब्यूज़ बहुत ज़्यादा है, फिर गुटखा सुपारी सिगरेट, तो ये कैसे उनकी हेल्थ को इफ़ेक्ट करता है. उसके साथ साथ जो बेसिक सैनिटेशन और हाइजीन के चैलेंजेस हैं, क्योंकि सैडली ट्रांस जो हैं वो बहुत सारे कच्ची आबादियों में बहुत ही ख़राब सेटलमेंट्स के अंदर रहते हैं, क्योंकि सोशल एक्सेप्टेंस का मसला है. FTA प्राइमरीली एक रिसर्च एडवोकेसी फोरम है, तो रिसर्च करके हम एविडेंस जनरेशन करते हैं और उसके ऊपर बेस करके हम पार्लियामेंटेरियंस के साथ एडवोकेसी करते हैं कि जहाँ लॉज को रिफॉर्म होने की ज़रूरत है, जहाँ ऑलरेडी लॉ एग्जिस्ट कर रहे हैं लेकिन उनको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा. इसमें जो हमारा एक सिग्निफिकेंट माइलस्टोन है वो ये है कि हमने जो MBBS का आपका एग्जिस्टिंग मेडिकल करिकुला है उसको रिव्यू करके दिया है, और उसमें हम ये कह रहे हैं कि आपने जेंडर नॉन बाइनरी के ऊपर कोई सेंसिटिविटी शामिल नहीं की हुई, उनकी एनाटॉमी के बारे में कोई आपने चीज़ शामिल नहीं की हुई, उनकी हेल्थ नीड्स के ऊपर कुछ भी शामिल नहीं किया हुआ. हमारा जो काम है वो ट्रेनिंग्स हैं और उसके साथ साथ हमारा लॉबिंग एंड एडवोकेसी है. ट्रेनिंग में हम ये करते हैं कि यंग वेमेन लीडर्स को हम लेते हैं, इंक्लूसिव ऑफ सिसजेंडर एंड ट्रांसजेंडर, और उनकी हम कैपेसिटी इन्हांस करते हैं अराउंड द नॉलेज ऑफ पॉलिटिकल राइट्स, सिविल राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेमवर्क क्या कहता है, इंटरनेशनल फ्रेमवर्क्स क्या कहते हैं, रीजनल आपकी कन्वेंशंस क्या हैं, ट्रीटीज़ क्या हैं, और किस तरह से ख़वातीन बशमूल ख्वाजा सरा एंड बाहम मंसूरी का
पार्लियामेंट के अंदर और एक्टिव पॉलिटिकल स्पेसेस के अंदर होना ज़रूरी है ताकि वो अपने राइट्स को क्लेम कर सकें। हमारा एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है विच इज़ कॉल्ड कासनी दायरा। कासनी दायरा मीन्स पब्लिक पर्पल सर्कल, विच मीन्स के एक इंक्लूसिव फेमिनिस्ट सर्कल है जहाँ पे सिस एंड ट्रांस यंग वीमेन लीडर्स आती हैं। ये रेजिडेंशियल कोर्स होता है 5 से 7 दिन 10 दिन, और उसके बाद ये लॉबिंग में जाती हैं विद पार्लियामेंटेरियंस, ये कम्युनिटीज़ में जाती हैं डायलॉग के लिए। और इसका एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि ये मॉक कैंपेन करती हैं। दे अस्यूम टू बी एज एस्पायरिंग लीडर फॉर नेक्स्ट इलेक्शंस एंड दे ड्राफ्ट देयर ओन एजेंडा। दे होल्ड डायलॉग्स विद कम्युनिटी कि क्यों उनको वोट देना चाहिए और क्यों नहीं देना चाहिए, उनका मैनिफेस्टो क्या है। ये हमारा पूरा ओवरआर्चिंग है पॉलिटिकल रोल्स एंड पार्टिसिपेशन के ऊपर। गवर्नमेंट हो जाए या मिनिस्ट्रीज उसकी रिप्रेजेंटेटिव होती हैं, मिनिस्टर्स उनके रिप्रेजेंटेटिव, दे वुड नेवर सेट ऑन रिकॉर्ड कि वी आर नॉट सपोर्टिव। ऑफ कोर्स अगर कहीं आप उनको कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिल जाए, आप किसी इवेंट में मिल जाए, आप बताएं कि मैम और सर दिस हैपन, व्हाट इज़ योर टेक ऑन दैट, वो कहेंगे नहीं नहीं हमारी गवर्नमेंट ने तो एक्स वाई जी ए बी सी सब इनिशिएटिव ले ली, सब ऑल गुड। तो गवर्नमेंट्स या पॉलिटिकल लीडर्स कभी भी नहीं कहते हैं, लेकिन यही वजह है कि एक आपको रिफ्ट नज़र आ रहा है ह्यूमन राइट डिफेंडर्स और गवर्नमेंट के अंदर। जो ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट है 2018 का, अगर आप देखें तो वो वन ऑफ द मोस्ट प्रोग्रेसिव एक्ट है रीजनल वाइज, अगर आप साउथ एशिया की बात करती हैं, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन कहाँ है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करनी है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसजेंडर पर्सन्स की विजिबिलिटी इन्हांस करनी है विद डिग्निफाइड रोल्स, ताकि लोग देखें ये मिथ ब्रेक करते हुए कि ट्रांस को देख के सिर्फ उसको छेड़ना नहीं है, उसको रेप नहीं करना, उसको उसके पास जाके वॉयलेंट नहीं होना, और उसका कॉन्सेंट मैटर करता है। गवर्नमेंट को इन तमाम चीज़ों के ऊपर काम करना है कि अगर उनका कोई भी ऐसा बिजनेस है जिसमें वो डांसिंग सर्विसेज दे रहे हैं, वो प्राइवेट पार्टीज़ में जा रहे हैं, तो क्या वो कॉन्ट्रैक्चुअल सर्विसेज में जा रहे हैं। अगर कॉन्ट्रैक्चुअल सर्विसेज में जा रहे हैं तो अगर उसकी वॉयलेशन हो रही है तो उसके लिए फिर लॉ क्या रोल अदा करेगा। अभी बहुत सारा काम बाकी है। अभी ट्रांस राइट जो मूवमेंट है उसने बहुत सारी चीज़ें माइलस्टोन अचीव कर लिए हैं, लेकिन अभी भी डिग्निफाइड विजिबिलिटी के जो काम हैं वो रहते हैं। वो कैसे होंगे कि जब गवर्नमेंट, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस एंड कम्युनिटी इटसेल्फ मिल के काम करेंगे। सोसाइटी के अंदर कोई भी चेंज लाना चाहते हैं, आप किसी सोशल नॉर्म को चैलेंज करते हैं, आप किसी टैबू को चैलेंज करते हैं, चाहे वो चाइल्ड मैरिज का हो, चाहे वो ऑनर किलिंग का हो, या अभी ट्रांस इंक्लूजन की बात है, जब तक आपकी अप्रोच इंक्लूसिव नहीं होगी, मल्टी स्टेक होल्डर्स को आप इंगेज नहीं करेंगे, यू कैन नेवर हैव अ सस्टेनेबल चेंज। क्योंकि देखो आप क्या मांग रहे हैं, हम क्या मांग रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि इक्वालिटी एज अ सिटीजन, हम कह रहे हैं इक्विटी एज पर कैपेसिटी, ठीक है, हम क्या मांग रहे हैं कि एक्सेप्टेंस विदाउट एनी बाइसिस ऑफ एक्सप्रेशन, जेंडर आइडेंटिटी और सेक्सुअल ओरिएंटेशन। तो ये तमाम चीज़ें कैसे आएंगी, वो किससे मांगी जा रही है, उनसे मांगी जा रही है जो एक्सेप्ट नहीं करे। तो एक्सेप्ट कौन नहीं करे, देयर आर various segments of society, which means that you need to work with all those various segments of societies, perhaps who are opposition as an initial phase, but then they become allies. We need to work together. वो जो gap है ना knowledge का भी, और वो जो gap है awareness का भी, वो तभी आएगा when we work together. अगर हम ये कहें कि सब कुछ हम खुद ही करेंगे, मतलब मैं आपको बताती रहूँ, आप मुझे बताती रहे, तो change कहाँ जाएगा। Change has to go out of this room. We interact on daily basis. आपको street vendor को भी sensitize करना है, आपको motor mechanic को भी sensitize करना है, taxi driver को भी sensitize करना है, but at the same time आपको जो parliament के अंदर बैठा हुआ आपका अवामी नुमाइंदा है उसको भी sensitize करना है। Please be respectful. Respectful, don't judge people, we are not God and don't try to be one. लोगों को जैसे वो हैं उनको एक्सेप्ट करें, गिव पीपल चांसेस, गिव पीपल स्पेस, एवरीबडी इज़ नाइस, इट्स जस्ट द सिचुएशन एंड सर्कमस्टांसेस हु मेक पीपल लुक बैड और मे बी एक्ट बैड।